फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको C61 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में अगर आपके मोबाइल से फोन करते समय यानी कॉल करते समय अगर आवाज नहीं आती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कॉल पे बात करते समय अगर आपके फोन से आवाज नहीं आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले मोबाइल फोन को एक बार ना रिबूट कर लेना है। अगला काम ये करना है, आपके फोन में फाइल का ऐप है, इसे ओपन कर लेना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप जो लिखा हुआ है इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे आना है और ये एंड्रॉइड सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस पेज में नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका पेज आता है, इसे ओके करना है, तो आपका कैच के समलर डेटा जीरो हो जाता है। अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्का तो साफ करना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण आवाज जो है ठीक से नहीं आती है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को ना हल्का तो साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल होते हैं ना वो डैमेज हो सकते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्का तो साफ करना है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट चालू कर लीजिए, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन शो हो जाता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन आप टैप कर लीजिए, तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आप टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए। ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। इसमें सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा फैक्ट्री रीसेट का, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन का जो डेटा है ना उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना।